बहुत दिन के बाद अभी हम एक वीडियो बना रहे हैं। सो सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए। आज हम और मेरा दोस्त हम दोनों जंगल सब्जी ढूंढने जा रहे हैं। मिलेगा ना नहीं मिलेगा पता नहीं है, आगे वीडियो में और दिखाएगा। आप लोग वीडियो में बने रहिए। मशरूम देखो देखो, मशरूम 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 देखो, मशरूम का जगह फंस गया। देखो मशरूम अभी ये चिंटी को हम लोग निकालेगा, चिंटी का अंडा निकालेगा। देखो ये चिंटी का घोर।